أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واكتب لنا في هذه الدنيا حسنة وفي الآخرة إنا هدنا إليك قال عذابي أصيب به من أشاء ورحمتي وسعت كل شيء فسأكتبها للذين يتقون ويؤتون الزكاة والذين هم بآياتنا يؤمنون الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. سامعین گرامی، سورۃ الاعراف کی آیت نمبر 156 اور 157 اور 157 یہ دونوں بڑی عظیم الشان قسم کی آیات ہیں اور اپنے مضمون کے اعتبار سے کامل مفہوم رکھنے والی اور تعلیمات عطا کرنے والی ہیں، لیکن ہم ان آیات کا خلاصہ اپنے سامنے رکھتے ہوئے سابقہ ملاقات میں آپ کے سامنے قرآن مجید کا ایک ٹکڑا جو پڑھا گیا تھا اس کو اس کے ساتھ ملاتے ہیں اور اس کے تناظر میں اس بات کو آگے بڑھاتے ہیں. وہ انتہائی چھوٹا سا ٹکڑا قرآن مجید کا یہ تھا کہ اللہ رب العزت کہ جس نے یہ زمین اور آسمان بنائے اور کائنات کو جس نے تخلیق کیا ہے، وہ آسمان سے لے کر زمین تک کے تمام معاملات کی تدبیر کر رہا ہے، یعنی وہ اس کائنات کو بنایا بھی اسی نے ہے اور نئی نئی کائناتیں وجود میں لا رہا ہے، لیکن اس کائنات کے نظام کو بھی وہی چلا رہا ہے. اس نظام میں صرف مادی دنیا کی چیزیں نہیں ہیں کہ یہ زمین کہاں زرخیز ہوگی کہاں زرخیز نہیں ہوگی، بادل کب آئیں گے، بارش کب برسے گی، طوفان، آندھیاں، زلزلے، موسموں کی تبدیلی اور اس میں چرند پرند، حیوانات، ان سب کی تخلیق کس طرح سے ہوگی اور یہ کائنات کے اس نظام کو، زندگی کے اس سلسلے کو کیسے قائم رکھیں گے، وہ صرف ان چیزوں کی تدبیر نہیں کر رہا بلکہ اس کی تدبیر کا ایک بڑا حصہ جو ہے وہ ہم انسانوں سے وابستہ اس جز کے ساتھ ہے جسے ہم اکثر فراموش کر جاتے ہیں. پہلا جز تو اس فطرت کے نظام کا حصہ بنا کے ہمارے اندر، جسے کہا جاتا ہے کہ ان بلٹ کر دیا گیا ہے، ہماری سوچوں کا، احساسات کا، بدن کی مختلف ضروریات کا، اس کو حصہ بنا کے ایک خودکار طریقے سے اس کو چلا دیا ہے. جیسے ہم سب کھانا کھاتے ہیں، چند گھنٹوں کے بعد اندر ہی سے ایک آواز آتی ہے کہ اب دوبارہ تمہیں کچھ کھانا چاہیے، کیونکہ وہ توانائی کم پڑ گئی ہے، اب اس توانائی کو حاصل کرنے کے لیے تمہیں کچھ کھانا چاہیے، کچھ پینا چاہیے. جسم تھک جائے تو اندر ہی سے آواز آتی ہے کہ اب کچھ آرام کرنا چاہیے. اس طرح کی وہ تمام چیزیں جو ہماری مادی زندگی سے تعلق رکھتی ہیں، وہ تو اللہ تعالیٰ کے خودکار نظام کے مطابق چلتا ہی رہتا ہے، اور اس پر بھی مسلسل غور کرتے رہنا چاہیے. جتنا غور کریں گے اتنا اللہ تعالیٰ کی عظمت اور اس کی بڑائی کا احساس تازہ رہے گا، اور جتنا یہ احساس تازہ رہے گا ہم اللہ کی تعریف بھی اتنی ہی زیادہ کریں گے،
उसकी बात को भी उसी क़दर ज़्यादा मानेंगे, उसका शुक्र भी उसी क़दर ज़्यादा करेंगे। हज़ार हा चीज़ें हैं, लेकिन उनमें से कभी ना कभी एक आध का तस्करा जो है वो कर देना चाहिए। आपने हर रोज़ इस बात का मुशाहिदा किया होगा कि आदमी सो जाता है, उसका ये हरकत करने वाला हाथ, उसकी हरकत करने वाली टांगें, उसकी समाअत करने वाले कान, उसकी देखने वाली आँखें, सब का निज़ाम रोक दिया जाता है एक ख़ास महदूद लिमिटेड टाइम के लिए। लेकिन इंसान के अंदर जो एक ख़ुदकार निज़ाम उसने बना रखा है वो चलता रहता है। दिल धड़कता रहता है, दिमाग सोचता रहता है, गुर्दे काम करते रहते हैं, फेफड़ों में सांस की आमोदरफ़्त जारी रहती है। इंसान के अंदर का पूरा निज़ाम, जिसकी वजह से उसके जिस्म की तवानाई बरकरार रहेगी, ज़िंदगी चलती रहेगी, वो आप सो रहे हों या जाग रहे हों, आपको एहसास हो या ना हो, देख रहे हों ना देख रहे हों, वो अल्लाह ताला के खुदकार निज़ाम के मुताबिक चलता है। तो जो रब हमारी एक एक चीज़ की मामूली मामूली हरकत का ख़्याल रखते हुए वो हमारी मदद कर रहा है और हमारे साथ है हर वक्त, उसका इरादा और उसके फ़ैसले, तो फिर ये कैसे मुमकिन हो सकता है कि दुनिया में चंद साल ज़िंदगी बसर करने के लिए तो उसने इंतहाई मुहकम किस्म का निज़ाम बना रखा हो, और वो जो अबदी और हमेशा कायम रहने वाली ज़िंदगी है उसके बारे में उसने कभी कोई ऐसा ना सोचा हो ना रहनुमाई की हो, ये कैसे हो सकता है? इसका मतलब ये है कि मादी दुनिया की ज़रूरतें वो अपने अंदाज़ में पूरी कर ही रहा है, लेकिन उसने इंसानों की रूहानी और मजहबी और अखलाकी रहनुमाई का भी एक मुस्तकिल बंदोबस्त कर रखा है। इसलिए जब तदबीर का लफ्ज़ इस्तेमाल होगा तो वो सिर्फ़ आंधियों तूफ़ानों और जिस्म के आज़ा और उनके निज़ाम के चलने के साथ वाबस्ता नहीं है, बल्कि वो कौमों के उरूज व ज़वाल, उनके अंदर भी मुख्तलिफ इनकलाबात आने और जाने, और उसकी बुनियाद पर किसी कौम का बरकरार रहना या किसी कौम का तबाह हो जाना, ये सब भी उसकी तदबीर का हिस्सा है। इस एतबार से हर नबी ने जब अपने अल्लाह से ये कहा कि अल्लाह तू हम पर अपना रहम फरमा, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उसके जवाब में एक ही बात मुख्तलिफ अंदाज़ और पैरायों में हर ज़माने की ज़बान के एतबार से अपने अंबिया के ज़रिए से ये बताई कि अगर तुम मेरी रहमत चाहते हो तो फिर मेरी बात मानो और मेरे रसूल के बताए हुए रास्ते पर चलो। आज की ये दोनों बड़ी आयात जो मैंने आपके सामने तिलावत की, इसका ख़ुलासा भी यही है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से ये दुआ की गई कि अल्लाह तो हमारी दुनिया को और हमारी आखिरत को अपनी रहमतों से नवाज दे, तो अल्लाह ने उसके जवाब में फरमाया कि मैं जिसे चाहूँगा अज़ाब का शिकार कर दूँगा, जिस पर चाहूँगा अज़ाब नाजिल करूँगा, लेकिन मेरी रहमत उन लोगों के लिए होगी कि जो पहली बात मेरी आयात को तस्लीम करेंगे, उस पर ईमान लाएंगे, और दूसरी बात कि जो इस रसूल की पैरवी करेंगे, इस रसूल के पीछे चलेंगे, इस रसूल के बनाए और बताए हुए रास्ते पर चलेंगे, इसके लिए इत्तिबा का लफ्ज़ इस्तेमाल किया गया है। और इत्तिबा का माना होता है किसी का पीछा करना, किसी के पीछे पीछे चलना। एक शख्स आगे जा रहा हो, उसके नक्शे कदम पर, उसके पाँव के निशानात पर अपने पाँव रखते हुए जिस तरह वो करे आप भी उसी तरह करना शुरू कर दें, जिस तरह वो चले आप भी उसी राह पे चलना शुरू कर दें, इसको इत्तिबा कहा जाता है। तो अल्लाह ने कहा कि रहमत मेरी उनके लिए होगी कि जो इत्तिबा करेंगे मेरे रसूल की और मेरी आयात पर ईमान लाएंगे। रसूल कौन हैं, उनके बारे में कुरान मजीद में कई मकामात पर एक लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ जो हम सब जानते हैं, इस्तेमाल करते हैं, सुनते बोलते रहते हैं, और वो लफ्ज़ है नबी। और नबी कहते हैं ख़बर देने वाले को। तो अल्लाह ने अपने पैगंबरों के ज़रिए से अपने वक्त से पहले की बातों की भी ख़बरें दी, अपने ज़माने की भी ख़बरें दी, और आने वाले वक्तों के बारे में भी उनके ज़रिए से ख़बरदार किया और आगाह किया।
इसलिए जो नबी की बात मानता है तो वो नबी की उन बातों को भी तस्लीम करता है जो साबिका ज़मानों से ताल्लुक़ रखती थीं, और नबी की उन बातों को भी तस्लीम करता है जो उस वक्त में मौजूद लोगों के लिए रहनुमाई का ज़रिया बन रही हों, और नबी की उन बातों को भी वो मानते हैं जो आने वाले वक्तों के बारे में उस रसूल ने ख़बर दी हो। इस एतबार से अल्लाह की तदबीर में ये बात बतौर ख़ास आज की मुलाकात में हमें सीखनी है कि नबी मोहतरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने साबिका कौमों की ख़बरें दी, बनी इसराइल के यहूदी उलमा और बाज़ का दीगर जिन्होंने थोड़ा बहुत मजहबी चीज़ों को पढ़ रखा था वो आके सवाल करते थे उल्टे सीधे और आपका इम्तिहान लेने की कोशिश करते थे। कोई असहाबे काहफ के बारे में पूछ रहा है, कोई ज़ुल्करनैन के बारे में पूछ रहा है, कोई क़ारून के बारे में पूछ रहा है, कोई फ़िरौन के बारे में पूछ रहा है। ये सब तो आप अलैहिस्सलाम की बेसत से सदियों पहले दुनिया में आए और गुज़र चुके थे, तो वो तो आपकी इम्तिहान की एक सूरत हुआ करती थी। लेकिन अल्लाह की तरफ से उन्हें जब पूरी पूरी एग्जैक्ट और सही तरीन ख़बरें बता दी जाती तो वो खामोश हो जाते। यहाँ एक नुक्ता जहन में रख लीजिए अच्छे तरीके से, जिनके दिल में बीमारी होती है उनके सामने चीज़ें वाज़े भी हो जाएं तो तब भी वो नहीं मानते, लेकिन जिनका दिल साफ़ सुथरा है और सच्ची तलब मौजूद है कि मुझे हक चाहिए, मुझे हक की पहचान चाहिए, मैं सच पर चलने वाला और उसका पसंद करने वाला इंसान हूँ, मैं बस तलाश कर रहा हूँ कि सच्चाई कहाँ है, हक कहाँ है, खैर कहाँ है, तो जिस शख्स का दिल इस एतबार से साफ़ है तो फिर अल्लाह ताला की जैसे ही रहनुमाई उसे मिलती है वो फौरन उसे कबूल कर लेता है फौरन, क्योंकि उसके दिल के अंदर एक तरह की रोशनी मौजूद होती है। बस जैसे ही उसे उस तलब के मुताबिक चीज़ मिल गई तो वो मुतमईन हो जाता है। जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत तैयबा में ऐसे बीसियों वाक़यात हैं, ऐसे वाक़यात भी बहुत ज़्यादा हैं कि एक बंदा मुसलसल देख रहा है, सुन रहा है, पूछ रहा है, लेकिन दिल टेढ़ा का टेढ़ा ही रहा। अबू लहब की तरह, अबू जहल की तरह, उमैया बिन खल्फ की तरह, उतबा और शैबा की तरह, ये बड़े बड़े किरदार तारीख़ के हिस्से हैं, लेकिन ऐसे भी बेशुमार हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने महज चंद कलिमात कहे और उसने फौरन कहा कि या रसूलल्लाह मुझे ईमान वाला बना दीजिए, मैं ईमान कबूल करना चाहता हूँ, क्योंकि अंदर रोशनी और रोशनी की तलब मौजूद थी। और जैसे ही उनके दरमियान में एक ताल्लुक़ कायम हुआ उनके दिल से आवाज़ आई कि ये सच है, इसको मान लेना चाहिए। ये भी और आज भी ऐसा हो रहा है, ऐसा नहीं है कि ये सिर्फ उस वक्त के मोजज़ात में से था। आज भी मैं ऐसे अहबाब को, दोस्तों को जानता हूँ कि जो इस वक्त यूरोप में बैठे हुए, बारहा उनसे ये मुख्तलिफ़ किस्म के वाक़यात रूनुमा हुए कि किसी गैर मुस्लिम ने, अमरीकन किसी फ़र्द ने, यूरोप के किसी फ़र्द ने, जापान के किसी फ़र्द ने, जो गैर मुस्लिम था, क़ुरान की आयात सुनी और अगले ही लम्हे उसने अपनी ख्वाहिश का इजहार कर दिया कि मैं तो इसके मुताबिक मोमिन बनना चाहता हूँ, क्या रास्ता हो सकता है। तो इस एतबार से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से ये रसूलों के ज़रिए से ख़बर और रहनुमाई चलती रहती है। इसको अपने जहन में महफूज रखते हुए अब वो बात गौर से सुनिए जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ, जो हमारी आज की ज़िंदगी और आने वाले वक्तों के साथ मुंसलिक है और उसके साथ जुड़ी हुई है। आप अलैहिस्सलाम ने अपने ज़माने में आने वाले ज़मानों के बारे में बेशुमार बशारतें, बेशुमार ख़बरें और बेशुमार मालूमात अता की थी कि ये हो सकता है, ये हो जाएगा, ये हो जाएगा, और ज़माने के साथ साथ उन वाक़यात ने गवाही दी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो फ़रमाया वो सच हो गया। अभी बिल्कुल करीब के ज़माने में एक चीज़ हमारी आँखों के सामने रूनुमा हुई है, मैं उन तमाम बाकी चीज़ों को छोड़ता हूँ। आपने सऊदी अरब, कतर, कुवैत और इस तरह के आसपास के इलाक़ों में
यूरोप सहराई इलाके हैं वहाँ गए होंगे, ख़ास तौर पर हरम में जाने वाले लोग इसका मुशाहिदा ज़्यादा करते हैं, इसलिए कि उनमें से बहुत सारे लोग कई बार मुख्तलिफ औकात में हरम में जाते हैं। क्या देखते हैं कि हरम के करीब ऊंचे ऊंचे प्लाजे बने हुए हैं और टावर्स बने हुए हैं। 5-7 साल के बाद दोबारा गए तो पता चला कि टावर गिरा दिए गए। भाई वो इमारतें तो बड़ी साफ़ सुथरी और अच्छी खासी थी, क्या हुई? तो कहा जनाब उसकी मुद्दत पूरी हो गई थी और अब नए टावर्स बन रहे हैं उससे ज़्यादा बुलंद वाला। ये चीज़ तो हम आँखों से देख चुके। और फिर आप ज़रा सा खोज कुरेद करके पूछें कि अच्छा ये जो टावर बना हुआ है हरम काबा के साथ, मस्जिद नबवी के साथ, इसका मालिक कौन है? तो आपको पता चलेगा कि इसका मालिक फलां बद्दू सहराई ऊँटों का चराने वाला, और अब भी कभी कभार आता है वो यहाँ पर पैसे वसूल करने के लिए, लेकिन उसका गंवारपन और उसका बद्दुआना स्टाइल वो उसी तरह का होता है कि मर्सिडीज़ गाड़ियों में अपने ऊँटों का चारा जो है बाज़ुकात उसने वो भी रखा होता है। और जहाँ जितना मर्ज़ी अच्छा होटल हो उसको मज़ा सहरा में नीचे चटाई बिछा कर और वहाँ पर अपने अंदाज में खजूरें खाकर और उनका गोश्त खा के उसे मज़ा आता है, यानी पुरानी ज़िंदगी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लफ्ज़ बलफ्ज़ ये बात इरशाद फरमाई थी कि लोगों तुम देखोगे एक वक्त ऐसा आएगा कि जब नंगे पांव चलने वाले, नंगे बदन रहने वाले, ऊँटों के चराने वाले सहराई बुलंद बाला इमारतें बनाने में एक दूसरे से मुकाबला करना शुरू कर देंगे। और ये बिल्कुल करीब के 20-25-30 साल के अंदर अंदर ऐसा हुआ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की और बीसियों बातें हैं लेकिन मैंने सिर्फ़ एक मिसाल के तौर पर आपके सामने ये बात रखी। लेकिन असल अहम बात जो मैं बताना चाहता हूँ वो अब है। इसके मुताबिक हम अपने किरदार को, अपने रवैयों को, अपने दिमाग में मौजूद ख्यालात को अभी से दुरुस्त करना शुरू कर दें, क्योंकि वक्त आ जाने के बाद अगर हम सही फ़ैसला न कर पाए तो एक बड़े नुकसान का शिकार हो सकते हैं। नबी मोहतरम, ख़बर देने वाले, मुखबिर सादिक, सच बताने वाले जनाब मोहतरम नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया था कि ऐ लोगो, दीन इस्लाम का आगाज़ नबूवत और रहमत से हुआ है। नबूवत खुदा नबी हैं, रहमत अल्लाह ने आपका लकब भी बताया और आपकी तालीमात का ख़ुलासा भी यही है कि वमा अरसलना का इल्ला रहमतन लिल आलमीन, कि दीन इस्लाम का आगाज़ नबूवत और रहमत से हुआ, ये उस वक्त तक रहेगा जब तक मेरे रब की मर्ज़ी होगी, फिर उसके बाद खिलाफत का दौर आएगा और वो खिलाफत नबूवत के रास्ते पर चलती रहेगी और वो भी उस वक्त तक दौर कायम रहेगा जब तक मेरे रब की मर्ज़ी होगी। बाज़ रिवायात में बाकायदा उसकी मुद्दत भी बता दी गई, लेकिन आम तौर पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये अंदाज़ नहीं था कि वो सन बताएं, तारीख बताएं और मुद्दत में एग्जैक्ट साल और वक्त के उस अदद को बयान करें। उमूमी तौर पर एक बात फरमाया करते थे कि ये एक बड़ी निशानी होगी, ये देख कर तुम्हें अंदाज़ा हो जाएगा कि हाँ मेरी मुराद ये है। बाज़ में कहा गया कि 30 बरस खिलाफत का दौर सैयदना अबू बकर से शुरू हुआ और जनाब हसन इब्न अली इब्न अबी तालिब वहाँ तक चलता रहा और उसके बाद वो ख़त्म हुआ। आपने फरमाया उसके बाद फिर बिगड़े हुए बादशाहों का दौर शुरू होगा। दो लफ्ज़ इस्तेमाल, बादशाहत मुल्की सिर्फ नहीं है, बादशाह सिर्फ नहीं है, बिगड़े हुए बादशाहों का दौर शुरू होगा। बिगड़े हुए क्यों कहा? इसलिए कि बादशाहत में बादशाह अपने आप को अक्ल कुल समझने लगता है और वो ये कहता है कि ये बादशाह का फरमान है, बस वो सही हो या गलत, उसमें कुछ सही भी होते हैं, बहुत सारे गलत भी होते हैं, लेकिन उसूल ये तय पा जाता है कि बादशाह सलामत ने जो कहा बस उस पर अमल हो जाना चाहिए। इसलिए बिगड़े हुए बादशाहों का दौर आएगा और वो उस वक्त तक रहेगा जब तक मेरे रब की मर्ज़ी होगी। और हम बादशाहत के दौर पर अगर नज़र दौड़ाएँ तो उमय्यों की बादशाहत, अब्बासियों की बादशाहत, फ़ातिमियों की बादशाहत,
उसके बाद उस्मानियों की बादशाहत जो तुर्की के और आसपास के, सुल्मानियों की बादशाहत, ख्वारिज्म शाह की बादशाहत, यहाँ पर मुग़लों की बादशाहत, ये सब बादशाहतों के दौर थे। कभी कभी उसमें से कोई अच्छा आदमी कोई अच्छा काम कर लेता था, लेकिन मजमूई तौर पर वो निज़ाम बिगड़े हुए लोगों का था। आपने फरमाया कि उसके बाद फिर जालिम हुकूमतों का दौर आएगा, जालिम हुकूमतों का, जो ज़बरदस्ती इलाकों पर कब्ज़ा करेंगे और अस्करी बुनियादों पर मुनाफिकीन को अपने साथ मिलाते हुए, और जुल्म करने वाली हुक्मरानों का, जाबिर हुक्मरानों का दौर आएगा। और वो दौर भी हमने देखा, हमारे बुज़ुर्गों ने देखा और दुनिया भर के लोगों ने देखा, बरतानिया की हुकूमत को देखा, फ्रांस की हुकूमत को देखा, विलंदेजियों की हुकूमत को देखा और पुर्तगालियों की हुकूमत को देखा। ये गुज़श्ता कोई 250-300 बरस के अंदर अंदर ये सिलसिला भी ख़त्म हो गया, क्योंकि अल्लाह के रसूल ने फरमाया था कि वो उस वक्त तक रहेगा जब तक मेरे रब की मर्ज़ी होगी। और अब आप देख लीजिए उन तमाम हुकूमतों का खातिमा कम अज़ कम उस निज़ाम के मुताबिक, जिस निज़ाम के मुताबिक वो बनाया गया था, वो तकरीबन हो चुका है। नाम के और निशानात के कुछ ऐसी चीज़ें आपको मिल जाएंगी जो अलामती तौर पर मौजूद हैं। काबिले गौर बात अब है जो मेरे और आपके लिए है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि उसके बाद एक दौर आएगा, इन जालिम हुकूमतों के बाद एक दौर आएगा कि जब दोबारा इस्लाम ज़िंदा होगा और मेरे बनाए हुए और बताए हुए रास्ते पर हुकूमतें कायम होंगी, एक दौर वो आएगा। बेशतर मुफस्सरीन का, अल्लाह वालों का, दीन का फहम रखने वाले लोगों का ख़याल ये है कि हम उस दौर में दाखिल हो चुके हैं। ज़ाहिर है कि ऐसा तो नहीं है कि आँख खोलेंगे और कल इस्लामी इनकलाब आ जाएगा। रियासत मदीना भी ऐसा नहीं था कि आँख खुली और रियासत मदीना वजूद में आ गई। उसके लिए बेशुमार क़ुरबानियाँ, बेशुमार मुश्किलात से गुज़रना पड़ा। अल्लाह के अज़ीम शान नबियों को जब गुज़रना पड़ा और नबी को गुज़रना पड़ा, आखिर में सबसे आखिर में असहाब को उन मुश्किलात से गुज़रना पड़ा, तो ये तो फिर अल्लाह ताला की सुन्नतों में से एक सुन्नत है कि वो नेमतें देता है लेकिन आजमाइश में डालकर। अब मैं अपनी बात को समेटता हूँ आखिरी एक मिनट में, कि हमारा ख़याल बेशुमार उलमा की मजालिस में बैठने के बाद, अहादीस और सीरत की किताबें पढ़ने के बाद यही है कि ये दौर शुरू हो चुका है, जिस दौर में इस्लाम फिर से सर उठाएगा, कायम होगा, गालिब होगा। लेकिन दो रवैये और दो किरदार अपने सामने रखिए। मदीना के लोग, यहूदी यसरब के जो लोग थे, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेइज्जत से पहले इन इंतज़ार किया करते थे कि एक नबी आएगा और हमारे हालात ठीक हो जाएंगे, दुरुस्त हो जाएंगे। जब नबी आया तो फिर दो तरह के किरदार सामने आए। एक अब्दुल्ला बिन उबई का किरदार था, मुनाफिकीन का। पहले इंतज़ार करते थे नबी का, जब वो तशरीफ़ ले आए तो इनकार कर दिया और कहा कि हम नहीं मानते, फिर तंग करना शुरू कर दिया। इस कदर तंग किया और इस कदर आपका और आपकी तालीमात का मजाक उड़ाया कि अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में लिख दिया कि मुसलमानों के सबसे ज़्यादा शदीद तरीन जो दुश्मन हैं वो यहूदी और बुत परस्त हैं, शदीद तरीन दुश्मन। ये भी कुरान की एक पेशिन गोई है और ये क़यामत तक चलती रहेगी ये बात। अब भी आज के इस दौर में यही दो बड़ी क़ुव्वतें हैं जो मुसलमानों को ज़वाल पज़ीर करना चाहती हैं, जो भी ज़रा एक अच्छे निज़ाम की बात करता है। इस एतबार से याद रखिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पेशीन गोई, वो तो अल्लाह के हुक्म के मुताबिक अपने आगाज़ में दाखिल हो चुकी है, जिसके नतीजे में हमारा ख़्याल भी है और यकीन की हद तक ख़्याल है कि पाकिस्तान का वजूद दुनिया के मुख्तलिफ इलाक़ों में कुरान मजीद को पढ़ने का रुझान, कुरान मजीद के तर्जमे आम होने का रुझान, कुरान मजीद की तालीम हासिल करने का शौक़, ये सब हमारी आँखों के सामने सामने नज़र आ रहा है। मुझे वो वक्त अच्छी तरह याद है, आज से 40 बरस पहले
पंजाब यूनिवर्सिटी में, कराची यूनिवर्सिटी में जब भी कोई नौजवान दाखिल होता था तो वो दाढ़ी नहीं रख सकता था, लोगों के सामने नमाज नहीं पढ़ सकता था। यूनिवर्सिटी में आने के बाद कोई नौजवान नमाज पढ़ता हुआ दिखाई दे तो लोग हैरत से देखते थे और कहते थे कि यूनिवर्सिटी में आ गया है और अब भी नमाज़ पढ़ रहा है। यानी उसे एक तरह का खौफ सा होता था कि लोग क्या कहेंगे कि ये अब इस्लाम की बात करता है, नमाज रोज़े का ख्याल कर रहा है। आज से सिर्फ 25-30 बरस के पहले पाकिस्तान में मौजूद जितने भी अस्करी इदारे हैं, उनकी छावनियाँ, उनके कैंट, वहाँ कोई काबिले ज़िक्र अच्छी मस्जिदें नहीं होती थी। जो लोग नमाज़ पढ़ना चाहते थे किसी कोने गोशे में चटाई पड़ी होती थी और वो भी बस पढ़ लिया करते थे और इस डर से भी परेशान रहा करते थे कि हमारी रिपोर्ट तो यकीनन होगी कि अच्छा ये बंदा तो नमाजी है और फिर शायद इसका कोई नेगेटिव असर हो। आप देखिए अब यूनिवर्सिटियों के वाइस चांसलर दाढ़ी वाले हैं, जुमे की नमाज़ पढ़ाते हैं, आम नमाज़ों की इमामत करवाते हुए आपको दिखाई देंगे, ठीक है ना। और लोग इस्लाम का, क़ुरान का ज़िक्र करने में कोई शर्म नहीं बल्कि इज़्ज़त महसूस करते हैं। और इन तमाम अस्करी इदारों में अच्छी शानदार किस्म की मस्जिदें आपको और अच्छे से बेहतर मस्जिदें आपको नज़र आएंगी। हुफाज़े क़ुरान की एक खेप है जो तैयार हो रही है और सिर्फ यहाँ नहीं, यूरोप में, जापान में और दीगर दुनियाओं में अल्लाह ताला का एक निज़ाम है। बहार आती है तो एकदम आँख खुलने के बाद बाहर नहीं आ जाती, बहुत ही स्लो मोशन में आहिस्ता आहिस्ता वो चीज़ आती है। और इसी बहार, असल बहार क्या है जो मैंने पिछली बार भी ज़िक्र किया, असल बहार क्या है? असल बहार है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद। और इसी वजह से उनके मीलाद का जो महीना है उसका नाम भी रबी, और रबी अरबी ज़बान में बहार को कहते हैं, बहार को कहते हैं। तो बहार तो आई, अब चाहे सर्दियों में भी आ जाए तो वो बहार ही होगी, सख्त चिलचिलाती धूप और गर्मियों में आ जाए तो बहार ही होगी। रबीउल अव्वल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद का महीना, बहार का महीना। लेकिन बहार के महीने में अब्दुल्ला बिन उबई ने और उस जैसे लोगों ने आँखें बंद कर लीं, बहार आने के बावजूद भी बहार नहीं देख सके वो। लेकिन अली इब्न अबी तालिब नज़र आते हैं, एक बच्चा खड़ा होता है और कहता है कि या रसूल अल्लाह, मैं 8 साल का हूँ, जिस्म कमज़ोर है, टांगे कमज़ोर हैं, आंखें उन दिनों इत्तेफाक से दुख रही थी, आंखें दुख रही हैं, लेकिन मैंने आपकी बात को सुना है और मैं आपका साथ दूंगा, मैं आपका साथ दूंगा। अबू बकर सिद्दीक कहते हैं कि या रसूल अल्लाह, आपकी बात को मैं आंखें बंद करके कबूल करता हूँ, आप जहाँ भी कहें, जो भी कहें, मुझे उसको साबित करने के लिए किसी दलील की ज़रूरत नहीं है, बस अगर आपने कह दिया तो वो ठीक है, वो सच है। खदीजतुल कुबरा कहती हैं कि आपके साथ मैंने जो वक्त गुजारा है, एक एक पल ये बता रहा है कि आप अल्लाह के पसंदीदा इंसानों में से होंगे। आप यतीमों के साथ हुस्न सलूक करते हैं, आप बेकसों का सहारा बनते हैं, आप बेरोज़गारों को कमा के देते हैं, आप मज़लूमों का साथ देते हैं, इसलिए अल्लाह आपको कभी रायगा नहीं जाने देगा, नाकाम नहीं होने देगा। तो सामी निगरामी, दो किरदार, वक्त तो आ चुका है, उसका आगाज़ हो चुका, अब अब्दुल्ला बिन उबई वाला किरदार, मुनाफिकों वाला किरदार वो अपनाएं और अमरीका को और उस जैसे हवारियों को खुश करने के लिए कोशिश करते रहें, या फिर अली इब्न अबी तालिब की तरह हिम्मत करें, अबू बकर की तरह तस्लीम करने का आज़म करें, खदीजतुल कुबरा की तरह ईमान लाने का ऐलान करें और उस हक को जो कुरान रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत में छुपा हुआ है उसको तलाश करें और उसके साथी बनें। इसकी मज़ीद तफसीलात इंशाअल्लाह अल्लाह ने अगर तौफीक और ज़िंदगी रखी तो अगली मुलाकात में रखेंगे। अल्लाह ताला मुझे भी और आपको भी समझ अता फरमाए और उस पर अमल अता करने की तौफीक अता फरमाए।